हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले क्लोक चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके पहले पूछे जा चुके हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। इससे पहले भी मैंने क्लोक चैप्टर का एक पार्ट अपलोड किया था। अगर आपने वो नहीं देखा है तो यहाँ पे आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप देख सकते हैं। और जो दोस्त अभी तक हमारे चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे आपको एक रेड कलर बटन दिखाई दे रहा होगा, इसको दबा करके चैनल के साथ में जुड़ जाइए ताकि आगे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन नहीं है तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा। और देखिए दोस्तों, मैं अनअकैडमी पर भी पढ़ाता हूँ। अगर आप अनअकैडमी पे मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे सौरभ मलिक सर्च करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा अपलोड किए गए कोर्सेज को देख सकते हैं। एक लिंक दिया है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, पहला ही लिंक होगा, वहाँ पे जाके भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और जो वीडियो मैंने अभी तक अपलोड की है अनअकैडमी पे उन्हें देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो रहने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक देख लीजिएगा। और इससे सुबह मैंने मैथ की वीडियो अपलोड की थी, उसका लिंक सबसे वीडियो के एंड में मिल जाएगा, उसको भी जरूर देख लीजिएगा। और प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा हो सके तो, अगर अच्छी लगे। पहला क्वेश्चन है, देख लेते हैं। यदि वास्तविक समय 5:45 हो रहा हो तो इस स्थिति में दर्पण में क्या समय प्रतीत होगा। देखिए, ये वाला है मिरर इमेज वाला क्वेश्चन, ठीक है। यानी कि किसी घड़ी में अगर कोई टाइम बज रहा है 5:45 तो उसे अगर शीशे में देखे, मिरर में देखे तो उसमें क्या प्रतीत होगा, क्या दिखाई प्रतीत होगा। तो इस क्वेश्चन की बहुत अच्छी शॉर्ट ट्रिक मैं बताने वाला हूँ, विद इन सेकंड आप कर लेंगे। एक बार थोड़ा सा समझ लेते हैं। मान लीजिए एक घड़ी है, ठीक है। इसमें 5:45 कब बजेंगे, यहाँ 12 होता है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और आपकी 12, ठीक है। अब यहाँ पे 5 है तो 5 भी यहाँ बच जाएंगे, ठीक है। 45 की बात की गई, यहाँ पे 30 हो जाएगा, 35 40 और यहाँ पे 45, ठीक है। 5:45 हो गया। अब एक मिरर रखा है यहाँ पे, ठीक है, मान लीजिए एक मिरर रखा है यहाँ पे। अब पूछा है इस मिरर में क्या इमेज बनेगी इस 5:45 की। तो दोस्तों, अगर आप इसे वैसे करके देखोगे तो चांसेस है कि आप गलत करेंगे, ठीक है। तो इसकी मैं ट्रिक बताता हूँ कि क्या बजेगा यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं, इसके सॉल्यूशन पे। देखिए, जैसे आपको सामने ये दिख रहा है, आपको क्या करना है, जब भी प्रतिबिंब बना हुआ दिखाई देगा, मतलब कि प्रतिबिंब पूछे कि क्या बनेगा, यानी मिरर इमेज क्या बनेगी किसी भी टाइम की, तो आपको 11:11:60 में से माइनस कर देना है, यानी कि 11:60। इसका लॉजिक भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसा ही क्यों किया हमने और कुछ क्यों नहीं लिया। हमेशा जब भी पूछे कोई भी आपका, मान लीजिए जैसे अभी 5:45 है तो मिरर इमेज में क्या बजेगा, तो 11:60 में से 5:45 को माइनस कर दो तो 6:15 बजे हुए दिखाई देगा। ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बताइए ट्रिक कैसी लगी आपको, प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छी लगी होगी। तो इसका लॉजिक मैं बताता हूँ। देखिए, आपको पता है कि एक चक्कर में, पूरे एक चक्कर में जब घंटे वाली सुई होती है तो कितने देर में पूरा करती है, 1 घंटे में। तो 12 मतलब 24 घंटे होते हैं पूरे दिन में, ठीक है। तो पूरी जो घंटे वाली सुई होती है वो पूरे दिन में सिर्फ 2 बार घूमती है, ठीक है। अपने चक्कर को 2 बार पूरा करती है, यहाँ से यहाँ तक। तो एक बार के में 12 घंटे होते हैं। अगर हम ये एक्चुअल में क्या है, 11:60 में से क्यों माइनस किया, ये 12 में से माइनस क्यों नहीं किया। ये 12 बज गए, मान लीजिए हमें 12 में से माइनस करना है 5:45 को, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, आपको समझा देता हूँ मैं। देखिए, ये 12 बजे, इसमें से 5:45 को माइनस करेंगे, ठीक है। ऐसे ही तो माइनस करेंगे। अब हम इधर से इसमें से माइनस करेंगे, जीरो में से 5 को तो नहीं होगा, हमें कैरी लेके आना पड़ेगा। तो एक का कैरी लेंगे, ये घंटे हैं, ठीक है। और ये नीचे मिनट माइनस हो रही है, तो इधर एक कैरी आएगा, तो एक कैरी का मतलब कितना, 1 घंटा। 1 घंटे में कितने होते हैं, 60 मिनट, तो यहाँ पे एक 60 मिनट आ जाएगी और यहाँ पे कितना बच जाएगा, 11। तो इसलिए हमें इस शॉर्ट ट्रिक को डायरेक्ट ही हम 11 और 60 लिख देते हैं। समझे आप इस बात को, 11:60 क्यों लिखते हैं। आप अगर किसी बच्चे को पता भी होगा तो आज उसे लॉजिक क्लियर हो जाएगा कि 11:60 में से ही क्यों माइनस करते हैं। तो 11:60 में से इसलिए माइनस करते हैं कि एक कैरी लेंगे, एक कैरी का मतलब 1 घंटा, 1 घंटे में 60 मिनट होती है, तो 60 में से 45 माइनस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका, 15, और यहाँ 11 में से 5 जाएंगे तो 6, तो 6:15 प्रतीत होगा आपका मिरर में, मतलब मिरर में 6:15 दिखाई देगा। समझ गए आप। अगर अब बात की जाए आपकी वोटर इमेज की, तो चलिए वोटर इमेज का भी क्वेश्चन देख लेते हैं। वोटर इमेज में क्या प्रतीत होगा, अगर घंटे में सॉरी कोई टाइम बज रहा है तो वो
मतलब वोटर में क्या दिखाई देगा, वोटर इमेज में। यदि वास्तविक समय 11:45 हो, ठीक है, रहा हो, तो इस स्थिति में जल स्थिति में जल प्रतिबिंब में क्या समय होगा। मतलब मैं आपको बताता हूँ इसका क्या मतलब है। मान के चलिए यहाँ पे ये घंटा है, ठीक है, तो घंटे में आपका इस घंटे में 11 बजा के, यहाँ 12 होता है तो यहाँ पे 11 बज जाएंगे, 11:25 हो रखा है, ठीक है, तो 5, 10, 15, 20, 25, ठीक है, यहाँ पे 30 हो जाएगा आपका, ये 25 हो गया, ठीक है। तो एक सुई आपकी यहाँ पे होगी, एक यहाँ पे होगी। अब पूछा ये वोटर इमेज में क्या दिखाई देगी, तो वोटर इमेज इसके नीचे बनेगी यहाँ पे, भाई वोटर इमेज तो यहीं पे बनेगी ना नीचे। तो इसमें क्या, इसकी भी एक ट्रिक होती है, वो देख लेते हैं ट्रिक क्या होती है। देखिए इसमें आपको हमेशा जैसे ऊपर 11:60 में से माइनस करना है, हमेशा यहाँ पे 18:30 में से माइनस करने हैं, हमेशा 18:30 में से माइनस करेंगे। तो 18:30 में से 11:25 माइनस करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 7:05, यानी कि 7:05 दिखाई देगा एक घड़ी का नीचे वोटर में जो प्रतिबिंब बना दिखाई देगा, इमेज बनी हुई दिखाई देगी, वो 7:05 दिखाई देगी। तो ये होती है इसकी ट्रिक। तो ये दोनों आपके बहुत फेवरेट है, मतलब कि रेलवे में भी एसएससी में भी कई जगह पूछे जाते हैं दोनों क्वेश्चन, और दोनों क्वेश्चन की आपको ट्रिक पता चल गई। तो आगे से कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिखाई दे कि इमेज में क्या बजा दिखाई देगा, वोटर इमेज में और मिरर इमेज में क्या दिखाई देगा, तो आपको दोनों में ट्रिक पता चल गई। 11:60 में से माइनस कर देना है जब मिरर इमेज की बात की जाए, और वोटर इमेज की बात की जाए तो 18:30 में से माइनस कर देना है, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन है, 1 और 2 बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब आपस में मिलेगी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है, और ऐसे क्वेश्चन और जैसे ऊपर के 2 टाइप के क्वेश्चंस बताए हैं आज सारे क्लियर कर दूंगा, आप बस वीडियो को देखते रहिए। देखिए आपके सामने 4 ऑप्शन है, अगर किसी बच्चे से आता है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट आंसर कर दीजिएगा। मैं आपको बताता हूँ। पूछा 1 और 2 के बीच में, ठीक है, 1 और 2 के बीच में कब दोनों सुइयां आपस में ओवरलैप करेगी या दोनों मिल जाएंगी, जैसे भी, ठीक है। तो आप मुझे ये बताइए 1 कब बजता है। 1 तब बजेगा जब 1 पे ये सुई होगी और यहाँ पे 12 पे होगी मिनट वाली सुई, ठीक है, घंटे वाली सुई 1 पे होगी। अब ये जब यहाँ पे होगी तो पूछे 1 और 2 के बीच में कब मिलेंगे। तो दोस्तों आपको देखिए एक फॉर्मूला होता है, मैं नहीं चाहता कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मूले याद कराऊं, आपको एक छोटा सा चीज़ बताऊंगा, आप हमेशा उसे यूज करिएगा, आंसर 100% निकल के आएगा। क्या करना है, घंटे वाली सुई 1 पे है, 12 वाली यानी कि मिनट वाली सुई 12 पे है। तो जब ये 12 वाली सुई यहाँ तक आएगी 1 तक, तो ये जो घंटे वाली सुई है थोड़ी तो ये भी चलेगी, ठीक है। तो एक बात देखिए, जब यहाँ तक आएगी तो 1:05 बज चुके होंगे, ठीक है, 1:05 हो चुके होंगे। तो अब ये चीज हमें कंफर्म हो गई कि 1:05 तो आंसर नहीं होगा। 1:05 कब होता, अगर घंटे वाली सुई तो यहीं पे रुकी रहती, घंटे वाली सुई यहीं पे रुकी रहती और जो ये वाली सुई है ये आगे आती, ठीक है। तो घंटे वाली सुई भी तो कुछ ना कुछ चलेगी, जब ये यहाँ से यहाँ तक आएगी ये भी तो कुछ चलेगी। तो वो कितना चलेगी, बस आपको ये ध्यान रखना है। 1:05 आप मान लीजिए कि आपका आंसर है। आपको बस एक चीज करना है, एक तो आ गया, अब 5 में 12/11 की मल्टीप्लाई कर देनी है, यही आपका आंसर आ गया। हमेशा 12/11 की मल्टीप्लाई कर देनी है मिनट में। तो 5 में 12/11 की मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, 1:60 सही 11 मिनट, और तो इसको काटेंगे 11 से तो कितना आ जाएगा, 5 सही 5/11 मिनट, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आ गया, 1:05 सही 5/11 पे आपस में मिलेंगी। अगर आपकी क्वेश्चन समझ में नहीं आया है तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, समझ में आ जाएगा, पर फॉर्मूला यूज नहीं करना है, बस इतनी चीज ध्यान रखनी है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ जाओ, फॉर्मूले ये ट्रिक सब खुद बनाना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। मेरा यही है मानना कि आपको जो ट्रिक बताऊं वो ट्रिक बताऊं जिसकी जो बिल्कुल ईजीएस्ट हो, जो आप हमेशा याद रख सकें। अब ट्रिक को बहुत सारा लंबा फॉर्मूला है, मैं आपको बता दूं तो उसमें मजा नहीं आएगा और थोड़े दिन बाद उसे भूल जाएंगे आप। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, एक बार खुद भी ट्राई करिएगा। 3 और 4 बजे के बीच घड़ी की सुइयां कब एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब की बार बात विपरीत की गई है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी भी काम हमें वही करना है। ऑप्शन आपके सामने है, कौन सा राइट होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको आंसर। देखिए पूछा है कि 3 और 4 के बीच में,
3 और 4 के बीच में कब ये दोनों सुइयां मतलब एक दूसरे के अपोजिट होंगी, यही तो पूछा है। तो इसमें आपको क्या करना है, देखिए अब मान के चलिए ये सुई 3 पे है, ठीक है। 3 कब बजेंगे, जब मिनट वाली सुई 12 पे होगी और ये यहाँ पे होगी। अब मिनट वाली सुई ने चलना स्टार्ट किया इधर से, ठीक है, तो कुछ ना कुछ तो घंटे वाली सुई भी चलेगी। तो इधर से चलती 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 यहाँ पे आके यहाँ पे आ गई, ठीक है। तो ये एक बात बताइए, ये जब सुई यहाँ पे होगी तब इसके सामने नहीं आई होगी, यहाँ पे होगी तब नहीं आएगी, यहाँ पे आएगी तो ओवरलैप कर जाएगी। पूछा क्या है क्वेश्चन में, देखिए कब सुई एक दूसरे के विपरीत होगी, ये क्वेश्चन में पूछा है ना। तो इस चीज में कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि पहले वाले क्वेश्चन में बताया था ओवरलैपिंग, यानी कि एक दूसरे के ऊपर कब आ जाएगी, अब पूछा विपरीत कब होगी। तो आपको इस चीज का भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखिए जब मिनट वाली सुई यहाँ से यहाँ तक आएगी तो ये जब इसके सामने नहीं होगी, ठीक है, यहाँ पे आएगी तब नहीं होगी, यहाँ पे आएगी, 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 यहाँ पे आएगी। पर एक कंडीशन ऐसी आएगी जब सुई इस साइड में होगी घंटे वाली और इसके पीछे यानी कि इसकी अपोजिट डायरेक्शन में चली जाएगी मिनट वाली सुई, ठीक है। तो वो टाइम क्या बज रहा होगा, तो 3 बज के कुछ ना कुछ मिनट हो रही होगी, तो 3 से आगे आ चुकी होगी, पर अभी भी 3 बज रहे हैं, ठीक है। तो 3 बज के किस कंडीशन पे आएगी, अब ये देख लीजिए आप बस। 3 बज के यहाँ पे क्या बजेगा, यहाँ से 30 होता है, 35 40 सॉरी 30 35 40 45, ठीक है। नहीं सॉरी, यहाँ पे देखिए 30 होता है यहाँ पे, और 35 यहाँ पे, 40 45, यहाँ पे 45 हो जाएगा। तो 3 बज के 45 मिनट यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। तो 3 बज के 45 मिनट पे आपस में ये एक दूसरे के इक्वल हो सकती थी, ठीक है। एग्जैक्ट नहीं पता हमें, इतना हमने गैस कर लिया, अनुमान लगा लिया कि यहाँ पे हो सकती है, एग्जैक्ट नहीं हो सकती, क्योंकि ये भी सुई कुछ ना कुछ आगे को चल रही है और ये भी कंटिन्यूअसली घूमती जा रही है। यहाँ से स्टार्ट हुई थी और यहाँ से घूमती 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 ये यहाँ तक पहुँच गई है, ठीक है। तो थोड़ा सा एक बार मैं इसको दोबारा रिपीट करूंगा अगर कुछ बच्चे कंफ्यूज हो गए हैं, ठीक है। यार गर्मी बहुत हो रही है, मैं बाहर आया हूँ और कार में बैठ के वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा अगर आपकी समझ में नहीं आया तो आज, ठीक है। बहुत काम है यार, थोड़ा सा मैं बाहर घूमूँ आज 2-3 दिन से, तो आपके लिए वीडियो बहुत मुश्किल हो रही है। रात को तो रहता हूँ घर पे, तो पर दिन में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है आजकल। पर आपको कंटिन्यूअसली वीडियो देता रहूँगा, बस यार आप लाइक करके, इसलिए बोलता हूँ कि आप लाइक करके मोटिवेट करते रहा करें बस, ठीक है। तो इसको मैं आपको क्या करना है, 3 बज के 45 मिनट हमने मान लिया, ठीक है। एग्जैक्ट नहीं है 3 बज के 45, पर हमने मान लिया क्योंकि 3 बज के 45 मिनट पे ही एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में हो सकती है। तो आपको क्या करना है, देखिए 45 को 12/11 से ही मल्टीप्लाई कर देने, जैसे हमें मिनट में पहले करते थे अभी भी यहाँ पे वही कर रहा है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 540/11, और इसको कट करेंगे तो 49 सही, वह 1/11 आ जाएगा आपका आंसर। तो 3 3 बज के 49 सही 1/11 पे आपका ये एक दूसरे के अपोजिट होंगी, ठीक है, एक दूसरे के विपरीत होंगी दोनों सुइयां। एक बार और मैं इसको बता देता हूं ताकि कुछ कंफ्यूजन हुआ होगा तो वो आपका क्लियर हो जाएगा। मान के चलिए 3 यहाँ पे बजे हुए हैं, 3 बज गए यहाँ पे, ठीक है। तो 3 से जब ये सुई चलना स्टार्ट होगी तो ये कुछ आगे चलेगी थोड़ी सी, और ये भी, ये तो कंटिन्यूसली चलती चली जाएगी, क्योंकि जो मिनट वाली सुई होती है वो उससे फास्ट चलती है, घंटे वाली ये सभी को पता है। तो घंटे वाली सुई तो कुछ ना कुछ, देखिए 100% ये बात है कि इन दोनों के बीच में जब तक ये रहेगी एक बार तो ये एक दूसरे के अपोजिट आएगी, एक बार तो आएगी ना, क्योंकि घूमती हुई ये यहाँ तक जाएगी तो एक बार तो ये आनी है। ऐसा तो नहीं होगा कि ये इससे आगे निकल जाएगी और इसके एक बार भी आमने सामने नहीं होगी। तो एक बार तो आमने सामने होगी, और होगी भी इन दोनों के घंटे के बीच में ही। तो आपको बस ये देखना है कि किस कंडीशन में बन सकती है, बस इतना देखना है। एग्जैक्ट नहीं बोल रहा हूँ मैं, बस कंडीशन देखनी है। भाई यहाँ पे 30 होता है, नहीं बन सकती, यहाँ पे 35 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे 30 हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे 35 हो जाएगा, ठीक है, 40 हो जाएगा, फिर यहाँ पे 45 हो जाएगा। तो यहाँ पे 45 पे आके आपकी आपस में हो सकती है, ठीक है। हमने एग्जैक्ट नहीं बोला, क्योंकि यहाँ पे चला जाएगा आगे फिर नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पे अगर जाएगा तो फिर ये सुई बहुत आगे आ जाएगी, तो इतनी भी आगे नहीं आएगी। तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है, और जो जितनी भी मिनट होगी, जैसे 45 का आपके मल्टीप्लाई कर देने 12/11 से, बस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो आशा करता हूँ कि आपको ये पूरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और टॉपिक स्टडी, देखिए सभी बच्चे आप फेसबुक चलाते होंगे, ठीक है। मैंने फेसबुक पे एक पेज बनाया है टॉपिक स्टडी के नाम से, तो आपको वो लाइक करना है, ठीक है। फेसबुक पे टॉपिक स्टडी सर्च करके, टॉपिक स्टडी, ठीक है,
तो इसको सर्च करके आप लाइक कर दीजिएगा, वहाँ पे भी आपको अपडेट मिलता रहेगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।